दोस्तों एसएससी की तरफ से नोटिफिकेशन डाल दिया गया है। सीएचएसएल 2019 वैकेंसी का टाइपिंग का रिजल्ट कब तक आएगा। देखिए दोस्तों, आपको इसमें शो कर रहा होगा कि आपका 28 फरवरी 2022 को ही रिजल्ट आएगा। उससे पहले आपका रिजल्ट आने की कोई भी चांस नहीं है। तो दोस्तों आपको 28 फरवरी 2022 को ही आपका रिजल्ट देखने को मिलेगा। आप एसएससी की ऑफिशियल साइट पर जाके अपना रिजल्ट नोटिफिकेशन डेट दे सकते हो जो रिज़ल्ट की रिगार्डिंग डाला गया है। तो दोस्तों तब तक के लिए थैंक यू। आपका 28 फरवरी को ही रिज़ल्ट आएगा। थैंक यू दोस्तों।